नमस्कार दोस्तों, अभी तक आपने एचएफ की डेयरी देखी है, देसी गायों की भी डेयरी आपने देखी है, लेकिन देसी गायों में आपने 50 से 60 गायें आपने देखी है। लेकिन आज जो हम आपको लाए हैं हैथर डेयरी असीम जी से हम बात करेंगे। यहाँ पर कुल मिलाकर आपके 500 गोवंश है। चलिए असीम जी से बात करते हैं कि उन्होंने यह डेयरी किस वजह से स्टार्ट की और कहाँ पर वो पहले जॉब करते थे। चलिए जानते हैं जी। तो कई सारे सवाल हैं। मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ बाय एजुकेशन प्रोफेशन। 15 साल मैंने सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में काम किया और इसी बीच अंतरात्मा से आवाज़ आई कि साहब क्या यही करते रहेंगे या और भी कुछ जीवन में है करने के लिए। तो एक प्रोजेक्ट देसी गायों का बड़ा ही चैलेंजिंग लगा। ऐसा हुआ कि कोई डिबेट चल रहा था टीवी पर, मैं देख रहा था। उसमें एक साहब बता रहे थे कि देसी गायों से कोई भी सक्सेसफुल डेयरी नहीं चला सकता, ये पूजा पाठ तक के लिए ठीक है और भैंस और एचएफ पालना ज़रूरी है और मिल्क एंड मीट जो डेयरी की परिभाषा है वही सक्सेसफुल थ्योरी है। अच्छा, तो लगा कि भाई ये अगर हम कोई एथिकल डेयरी बनाते हैं जिसमें हम बूढ़ी गाय भी रखते हैं, बछड़े भी रखते हैं और रखने के बाद अगर हम सक्सेसफुल होते हैं तो ये बड़ा अच्छा होगा और ऐसा लगेगा कोई सेंस ऑफ अचीवमेंट है, ठीक है। लेकिन जब सफलता आने लगी, हमें संस्था को अवार्ड्स मिलने लगे, हमको जो है मिलने के लिए जो लोग आते थे वो गायों को देखने आते थे, ठीक है। तो धीरे धीरे समाज का, मेरे परिवार का जो रवैया है वो बदला और मुझे लगता है कि वो आज काफ़ी खुश हैं, क्योंकि एक तो गायों के साथ रहते हैं और उससे हेल्थ बहुत अच्छी हो गई सभी की, ठीक है। और आपको जो भी चीज़ें जीवन पार्जन के लिए चाहिए वो ये संस्था चला के आपको मिल रही हैं। प्लस आपको एक एडेड एडवांटेज है सेल्फ सेटिस्फैक्शन का, जो आत्मिक सुख है गाय पालकर, वो किसी और चीज़ में मुझे नहीं मिला जी। तो आपका सवाल ये है कि आप जो हैं देसी जो प्रजातियां हैं उनके जो बुल हैं उनको कैसे पहचानें। तो शुरुआत करते हैं गिर से। तो देखिए हमारे पास जो है एक गिर प्रजाति का अच्छा पेडिग्री का नंदी है कि हम कैसे पहचानेंगे कि कोई जो नंदी है वो प्योर गिर है कि नहीं है। तो इसमें कुछ चीज़ें हैं जो नोट करने वाली होती हैं। अगर आप इसकी आँख देखें तो आँख आपको देखने को ऐसे लगेगी जैसे ये लगभग सोने वाली हैं, ठीक है ना, बिल्कुल ऑलमोस्ट अबाउट टू बी क्लोज्ड, ठीक है। माथा इसका ऐसा है कि उल्टे तवे की तरह, बिल्कुल उल्टे तवे की तरह है, ठीक है। सींग नीचे गए और फिर उठे, एकदम से नहीं उठ जाने चाहिए, सींग नीचे जाके उठने चाहिए गिर के, ठीक है। अच्छा, जो कान है वो आप देखिए कि आगे जाकर गले के नीचे लगभग मिलते हैं और नीचे लास्ट उसमें एक पिच है जो अंदर की तरफ फोल्डेड है, वो ज़रूरी है। तो दोनों कान केले के पत्ते की तरह जाके नीचे लटके हुए हैं, जैसे आप अगर कोई सिक्का रख दें तो उसके कान के ऊपर टिक जाएगा नीचे वाले पार्ट में, ठीक है ना। अच्छा, दूसरा फिर कलर पैटर्न्स आप देखिए, कान के साथ में जो नीचे आपको वाइट स्पॉट्स दिख रहे हैं, ठीक है, ये ज़रूरी है। कोई भी नंदी अगर कोई गिर का है खासकर, वो बिल्कुल प्योर ब्राउन नहीं हो सकता, प्योर मरून नहीं हो सकता, उसके ऊपर स्पॉट्स होने बहुत ज़रूरी हैं, ठीक है। टाट जो है इसकी जो हम्प है वो वेल डिफाइंड होनी चाहिए, ठीक है, अच्छा कर्व होना चाहिए, क्वेश्चन मार्क की तरह होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, उसके ऊपर जो इसकी पीठ है वो स्ट्रेट होनी चाहिए, हम्प्ड नहीं होनी चाहिए, ना तो ऊपर हो ना तो नीचे हो। ये आप देखेंगे इसकी पीठ देखिए क्या शानदार पीठ है, ठीक है ना। तो ये अभी जो है जब ये अपनी नॉर्मल फॉर्म में आता है तो आप इसकी पीठ पे लगभग देखिए एक स्ट्रेट लाइन आप ड्रॉ कर सकते हैं, वो ज़रूरी है, ठीक है। कुबड़ नहीं होना चाहिए पीठ के ऊपर, एक स्ट्रेट पीठ होनी चाहिए और एक गल कंबल गले से शुरू होता हुआ बिल्कुल नीचे तक जाता है एंड तक, वो भी ज़रूरी है, ठीक है। तो ये कुछ ब्रीड कैरेक्टरिस्टिक्स हैं एक गिर नंदी की। पूंछ अच्छी है, वेल डिफाइंड नीचे तक आ रही है, बुशी है, ठीक है। ये मेरा पुराना नंदी है, इसका नाम कृष्णा है। देखिए वही कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, कितना सुंदर कलर है इसका, ठीक है। सींग और नीचे होते तो और अच्छे थे, लेकिन हर नंदी की अपनी पहचान होती है। तो सर, जो आपने बुल में हमें आपकी ब्रीड कैरेक्टरिस्टिक्स आपने बताई जी, वो गाय पे भी थोड़ा आपका डिफरेंस हो जाता है या गाय पे आपके वो अलग से थोड़ा सा चेंज हो जाता है? देखिए वो लगभग सेम रहती है ऑब्वियसली, ठीक है ना। लेकिन क्या है कि बुल्स की जो चीज़ कुछ ऐसी हैं वो बुल्स में ही होती हैं, तो वो कैरेक्टरिस्टिक तो वो गाय नहीं ले सकती, लेकिन अमूमन जो है 90% वो सेम कैरेक्टरिस्टिक्स रहती हैं गाय। आप सर गिर काऊ में आप बता सकते हैं कि क्या चेंजेस आपके रहते हैं? देखिए हमारे सामने एक गिर गाय है, ठीक है, हम इसको देख रहे हैं। बेसिकली ये मैं इसको एक एवरेज गिर कहूँगा, ठीक है। ये गिर है क्यों है, क्योंकि माथा उल्टा है, सींग नीचे जा रहे हैं, कान अंदर की तरफ हैं और लास्ट पिच दिख रहा है, गल कंबल बहुत अच्छा है, पेट के नीचे भी खाल है, कुबड़ भी अच्छी है, पीठ भी ठीक है, आंचल भी इसका ठीक है। अभी ये जो है ड्राई काऊ है, ठीक है, लेकिन इसके अंदर वो पैटर्न्स नहीं है जो मैंने आपको बताए थे कि प्योर ब्राउन नहीं होनी चाहिए, वो वाइट पैचेस इस गाय में नहीं है, तो मैं इसे कम नंबर दूंगा, ठीक है ना। ये गिर है लेकिन कुछ नंबर कट गए उस वजह से, ठीक है। अब जैसे हम आगे बढ़ेंगे, आइए।
जैसे ये ब्राउन गाय मैं देखूंगा, ये देखिए जो बैठी हुई है, ये बूढ़ी गाय है, लेकिन ये गिर में बहुत ऊंची है। अगर आप इसको देखेंगे तो इसका मुंह, इसकी आँखें, इसके कान, इसके सींग, इसका कलर सब बता रहा है कि मैं गिर हूँ। ठीक है, तो इसको नंबर ज़्यादा मिलेंगे। वो जो गाय मैंने आपको दिखाई थी उसको नंबर मैं थोड़े कम दूँगा। तो सर ये मतलब कि दोनों है तो गिरी ना? है गिरी। ठीक है, जैसा वही है कि देखिए ये वही तो ब्रीड है। अब यही तो जीन्स होते हैं। जीन्स क्या होते हैं भाई, कोई लंबा होता है, कोई छोटा होता है, कोई नाटा होता है, कोई मोटा होता है। ठीक है ना, वो चीज़ है। देखिए ये जो एक गाय सामने खड़ी है आप देख रहे हैं, ये एक सुंदर गिर है। इसकी आगे आँख देखिए, इसके सींग देखिए, इसके कान देखिए जो है। ठीक है, तो ये एक अच्छी गिर है। वो जो बगल में खड़ी हुई है वो थोड़ी जो है कांकरेज मिक्स है। सींग देखिए ऊपर हैं, गोल हैं, ये भी A2 मिल्क देती है, ये भी देसी गाय है, लेकिन इसमें थोड़ा कांकरेज का भाग है। तो हमको ये समझना बहुत ज़रूरी है कि आप प्योर गिर पाल रहे हैं या आपके पास गिर और रेड सिंधी का मिक्स है या आपके पास क्या चीज़ है। ठीक है ना, तो किसान को ये जागरूकता होनी चाहिए। ये सब देसी गाय हैं, उसमें कोई हार्म नहीं है, क्योंकि आपके पास जितने पैसे थे आप उस हिसाब से अपनी गाय लेकर आए, लेकिन उसको आगे कैसे बेहतर कर सकते हैं और किस ब्रीड की तरफ आप ले जाना चाहते हैं। आप उसको रेड सिंधी बनाना चाहते हैं साहिवाल से, या साहिवाल से आप उसको जो है कुछ और बनाना चाहते हैं, वो आप क्लैरिटी रखिए। ठीक है, यहाँ पर यह वीडियो हम समाप्त करते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप यह वीडियो लाइक करें, सभी किसान भाइयों तक आप यह वीडियो शेयर करें, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय किसान।